ओके गाइज, आज भाई ने दो कलर को मिक्स करके एक न्यू कलर बनाने वाले हैं गाइज। देखते हैं कि रियलिस्टिक लगता है। भाई ने पहले तो यहाँ रेड और येलो को मिला रहा है कि ऑरेंज बन गया, और नेक्स्ट यहाँ पर येलो प्लस ब्लू कौन सा कलर बनेगा। ओके ग्रीन था यार, और नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर ब्लू और रेड कौन सा कलर बनेगा। ब्राउन था। ओके यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर रेड और ग्रीन कौन सा गाढ़ा ब्राउन बन गया गाइस। ओके नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर वाइट प्लस रेड कौन सा बनेगा। पिंक। ओके पिंक था यार, नाइस। लेफ्ट का बटन दबा दीजिए।